सीएनसी ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सीएनसी मिलिंग प्रोग्राम के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों, आप अधिक जानकारी के लिए मेरी वेबसाइट www.hdknowledge.com पर भी जाकर कुछ प्रोग्राम देख सकते हो। दोस्तों, बाद में आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो आप इसको लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके कुछ ये टोटली फ्री है, एक्स्ट्रा चार्जेस कुछ लगते नहीं है। दोस्तों, तो आइए हम देखते हैं सीएनसी प्रोग्राम फॉर मिलिंग। ठीक दोस्तों, इस टाइप के मिलिंग ऑपरेशन के लिए हम आज प्रोग्राम डिज़ाइन करने वाले हैं। दोस्तों, तो हम स्टार्ट करते हैं प्रोग्राम के लिए। ये जो आप देख रहे हो हर्ष mp.mpf, ये होता है प्रोग्राम का नेम। ये जो इसको बोलते हैं हर्ष डॉट मेन प्रोग्राम फाइल, ये होता है सिनेमैटिक में यूज़ होता है। और आप देख रहे हो ज़ीरो, ये ज़ीरो है, ये प्रोग्राम का नाम। ये होता है फानुक सिस्टम में। ये यूनिक आइडेंटिफिकेशन के लिए हम प्रोग्राम में यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, आप देख रहे हो N01, ये होता है ब्लॉक नंबर। इसको बोलते हैं ब्लॉक नंबर यानी कि सीरियल नंबर। ये Z90, ये जो Z90 देख रहे हो आप, ये Z90 इसको बोलते हैं एब्सोल्यूट कोऑर्डिनेट सिस्टम। मतलब जब भी टूल ट्रैवल करेगा उसका वो जो डिस्टेंस लेगा वो जीरो एक्सिस, यानी कि ये जो हमने यहाँ पर हमने इसको फिक्स कर दिया है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमने इसको फिक्स कर दिया, ये फिक्स पॉइंट। जब भी टूल ट्रैवल करेगा तो डिस्टेंस इसी पॉइंट से लेगा। या मतलब ये टूल यहाँ पर ए पर जाओ तो भी यही से मेज़र करेगा। मतलब एक्स में कितना है 5, देखो देख सकते हो आप, यहाँ पर एक्स में 5 है। ठीक है, और ये y में भी 5 हो, मतलब यहाँ का डिस्टेंस ये 0 से मेजर करेगा। यदि टूल यहाँ पर है, f पर है, तो ये x में कितना है f, यह है 5 + 70, ये कितना हो गया 75। मतलब x पर है 75 और y पर कितना है, ये देख सकते हो 5 + 15 + 10, ये हो गया 30। और ये इसका रेडियस मतलब 45, मतलब ये y पर 45 है। आपको समझ में आ गया होगा एब्सोल्यूट कोऑर्डिनेट सिस्टम। मतलब ये जब भी टूल ट्रैवल करेगा तो ये हर बार अपना डिस्टेंस काउंट करेगा अपने 0 पॉइंट पोजीशन से। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में आप देख सकते हो G71, ये G71 होता है। इसके जब जितने भी आपको डायमेंशन दिख रहे हैं वो होंगे mm में। उसके बाद में G94 होता है mm पर मिनट, मतलब फीड रेट पर mm पर मिनट। जब भी टूल ट्रैवल करेगा उसका जो फीड रेट रहेगा पर मिनट में कितना mm ट्रैवल करेगा। ठीक है, उसके ऊपर ये G94 इसलिए हम यूज़ करते हैं। हमने जो फीड रेट प्रोवाइड किया उसको 100। ठीक है, उसके बाद में आप देख सकते हो N02, नंबर ऑफ ब्लॉक 2। G75 ये होता है होम पोजीशन के लिए, यानी कि रेफरेंस पॉइंट के लिए कोड यूज होता है सिनेमैटिक सिस्टम में, जहाँ पर x भी 0 होता है, y भी 0, z भी 0 होता है। ठीक है, और ये G28 ये होता है, ये फानुक सिस्टम में यूज होता है। ये होम पोजीशन के लिए, टूल को होम पोजीशन पे ले जाने के लिए हम ये कोड यूज़ करते हैं। ठीक है, ये कोड प्रोवाइड करने से हमारा जो टूल है होम पोजीशन पे चला गया है। उसके बाद में आप देख सकते हो N03, नंबर ब्लॉक 3। M06 का मतलब होता है टूल चेंज के लिए हम ये कमांड यूज़ करते हैं। T01 का मतलब होता है टूल नंबर और D01 का होता है टूल ऑफसेट। ठीक है, उसके बाद में M03 क्या होता है, स्पिंडल क्लॉक ऑन करने के लिए क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। और S जो आपको 1000 दिख रहा है, ये S1000 का मतलब होता है RPM में स्पीड जो हमने प्रोवाइड किया 1000 RPM में प्रोवाइड किया है, रिवॉल्यूशन पर मिनट में प्रोवाइड किया है। अब देख सकते हो N05 का मतलब M07 का मतलब होता है कूलेंट ऑन के लिए हम ये कमांड यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में आप देख रहे हो N06, ये G00 रैपिड ट्रैवल्स कमांड हमने यूज़ किया है। मतलब ये टूल अब ये स्पीड से जाएगा। ठीक है, स्पीड से जाएगा, कितने पर जाएगा, x में 5 पर जाएगा, और y में भी 5 पर जाएगा। और z आप देख सकते हो दोस्तों, ये है z, ये नीचे में है माइनस और ये ऊपर में पॉजिटिव, ये यहाँ पर दिखाया मैंने पॉजिटिव। ठीक है, और ये है 0। ठीक है दोस्तों, मतलब ये x में चला गया 5 यहाँ पर और y में 5 यहाँ पर, मतलब ये z में यहाँ पर कहीं तो भी +2 में रहेगा। ठीक है दोस्तों,
ये पॉजिटिव 2, यहाँ पर टूल है, यहाँ पर कहीं तो भी टूल है। ठीक है दोस्तों, इससे पोजीशन पे टूल आ गया, मतलब ये अभी रेडी हो गया है ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए। ठीक है, आप देख रहे हो N07 नंबर ऑफ N06 नंबर ऑफ ब्लॉक 6, G01 ये है लीनियर इंटरपोलेशन, मतलब अभी टूल ऑपरेशन स्टार्ट करने के लिए, यानी धीरे धीरे से अब टूल मूव होगा जॉब की तरफ। ठीक है, x में 5, ये तो रेडी है। अब इसका डेप्थ कट करना है, कितना 10। दोस्तों आपको याद रखना है इस प्रोग्राम में जो डेप्थ कट करना है हमें z एक्सिस में चलना है तो वो कॉमन रहेगा, z एक्सिस में जितना ट्रैवल करना है -10 में ही ट्रैवल करना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में आप देख सकते हो N07 G01। अब हमें जाना है A, हमने A पर तो है, अब हमें जाना है B पर, तो ये कट करते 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 B पर जाएगा, तो ये जाएगा X75 तक। ठीक है, X75 तक, ये है 5, ये प्लस 70, ये X75 तक, और Y में सेम 5 पे डिस्टेंस रहेगा, और Z में कितना डिस्टेंस कट करने वाला है तो वो तो अपने कॉमन ही है -10। ठीक है, उसके बाद नंबर ऑफ ब्लॉक 8, ये G03 दिया है, ये है सर्कुलर इंटरपोलेशन क्लॉकवाइज डायरेक्शन के लिए। जब भी आप देख रहे हो दोस्तों, ये है एक्सटर्नल रेडियस, ये है रेडियस। ठीक है दोस्तों, ये है 15 का, एक्सटर्नल रेडियस 15 का। ठीक है, तो ये जो आप देख रहे हैं ये है x में 50, यहाँ पर भी 50, इसका डिस्टेंस आप x में ऐड कर सकते हो, ये है 15। ठीक है दोस्तों, तो ये जब भी एक्सटर्नल रेडियस रहेगा तो हम कमांड यूज़ करते हैं G03 का, और x में कितना है 75, ये G03 का x में 90। ठीक है दोस्तों, यहाँ से आप यहाँ तक 75 तक आ गए। अब इसका x ऐड कर दो, ये हो गया 90। ठीक है, ये x में यहाँ पर c पर आ जाएगा 90, x में c पर। ठीक है, c पर जाने के लिए आपको 90, x में 90 पर आना पड़ेगा, मतलब यहाँ पर आ गए कहीं तो भी। अब y में कितना चलना पड़ेगा -20, मतलब ये 5 प्लस ये 15 -20 आ गए आप c पर, अपना टूल आ गया यहाँ पर C पर। ठीक है, हमने काउंट कास्ट किया, 0 से ही काउंट किया है। अब हमें D पर जाना है, C से D पर जाना है, तो हमें डिस्टेंस यही से काउंट करना पड़ेगा 0 से, क्योंकि हम एब्सोल्यूट कोऑर्डिनेट सिस्टम में हैं। तो अब हम जाएंगे नंबर ऑफ ब्लॉक G09 पर, G01 यानी कि लीनियर इंटरपोलेशन X90, X हमारा वहीं पर रहेगा। ठीक है, X में डिस्टेंस वहीं पर रहेगा, और Y में अब थोड़ा सा ऊपर चला जाएगा, मतलब ये एक 5 प्लस 15 प्लस 10 यानी कि 13, यहाँ पर 13 पर आ गए हम। ठीक, अब हमें जाना है D से E पर, यहाँ पर E है। ठीक है, तो आप देख सकते हो दोस्तों, सिमिलरली वही मेथड हमें यहाँ पर अप्लाई करना है, क्योंकि यहाँ पर एक्सटर्नल रेडियस आ गया है। ठीक है, तो आप देख सकते हो दोस्तों, हमने यहाँ पर G03 का कमांड यूज़ किया है। ठीक है, तो x कितना हमारा 75 पे जाना है, मतलब यहाँ से x का डिस्टेंस अपन E तक के काउंट करेंगे तो ये 75 आएगा। ये देख सकते हो, यहाँ पर ये पैरेलल है B को, तो यहाँ पर ये 75 हो तो ये भी 75 है। ठीक है दोस्तों, और y का डिस्टेंस है, आपको देखना पड़ेगा, यहाँ से 5, ये 15 और ये 10, यहाँ तक 30 आ गया। उसका बाद में इसका रेडियस है 15 ऐड कर दो, ये हो गया 45। देख सकते हो दोस्तों, ये हो गया 45। उसके बाद में z देख रहे हो दोस्तों, z -10 यानी कि थिकनेस तो हमें सिमिलरली कट करना है, z में 10 ही कट करना है। और ये जो आपको CR दिया है, ये है उसका रेडियस, जो रेडियस दिया है। और n, अब देखिए नंबर ब्लॉक 11 G01 के बाद में आप X17, मतलब आपको हमको E से F पे जाना है, तो जो उसका x का डिस्टेंस है वो अब है -5 से, ये देख रहे हो आप यहाँ पर 5, ये -5 हो जाएगा, मतलब 75 से -5 कर दो, ये होगा 70। ठीक है, ये 70 पर यहाँ पर आ गए हम। यहाँ x से f का डिस्टेंस है, यहाँ से x में f का डिस्टेंस है 70, और y में f का डिस्टेंस है 45, मतलब कॉमन डिस्टेंस पे y में वो। तो और हमें थिकनेस कितना कट करना है, कॉमन यानी कि -10 ही कट करना है। ठीक है दोस्तों,
अब हम जाएंगे नंबर ब्लॉक 12 में, जो आपको G02 दिख रहा है, ये सर्कुलर इंटरपोलेशन काउंटर क्लॉकवाइज, मतलब ये जब भी आपको इंटरनल रेडियस दिखेगा तो हम ये कमांड यूज़ करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये इंटरनल रेडियस है तो इसका डाया है टोटल, देख सकते हो आप, ये डाया बन गया इसका टोटल। अब हमें F से G पर जाना है, तो अब हमें ये कमांड यूज़ करने के बाद में हमें F हमारा कहाँ कितने पर था, 35 पर था। ठीक है दोस्तों, नहीं F हमारा अब हमें जाना है एक्स, हमें जाना है 35 पर जाना है, मतलब जी हमारा 35 पर है। आप देख सकते हो एक्स में जी तक के काउंट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, एक्स में जी तक के काउंट करो, ये आएगा यहाँ पर 35 डिस्टेंस आएगा एक्स से, और वाई में 45 आएगा। तो आप ये हमने यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया है डिस्टेंस, हमें जो डेप्थ कट करनी है वो है -10। अब ये सी आर इसका रेडियस जो है 15 ही है। अब नंबर ऑफ ब्लॉक 13, नंबर ऑफ ब्लॉक 13 में देख सकते हैं G01 का कमांड यूज़ किया, मतलब हमें जी से जाना है एच पर, तो उसका एक्स में डिस्टेंस आप काउंट कर सकते हो। जो एक्स का डिस्टेंस है वो है 30, यहाँ से एक्स का डिस्टेंस है 30 और वाई का डिस्टेंस है 45 सिमिलरली, और हमें थिकनेस कितना कट करना है, -10 ही कट करना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में हमें जाना है नंबर ऑफ ब्लॉक 14, नंबर ऑफ 14 में देख सकते हैं, नंबर ऑफ 14 में हमें जाना है आई पर, एच से आई पर जाना है, तो उसका एक्स का डिस्टेंस कितना रहेगा दोस्तों, आप देख सकते हैं एक्स का डिस्टेंस यहाँ से 5 + 10 + 10 कितना हो गया, 25। एक्स का डिस्टेंस है उसका 25, देख सकते हो 25, और वाई का डिस्टेंस है यहाँ से, इतना टोटल कर दो ये आ जाएगा 55। ठीक है, इतना टोटल कर दो, वाई में डिस्टेंस आ जाएगा 55, मतलब आई है 55 पे। ठीक है दोस्तों, और जेड हमें कट करना है, आपने पता है -10, ये तो सबके लिए कॉमन है। और नंबर ब्लॉक 15 देखेंगे, G01 लीनियर इंटरपोलेशन का कमांड दे दिया हमने, और अभी हमें आई से आना है जे पर, तो एक्स में कितना है, आई का डिस्टेंस ये है 15, ये देख सकते हो ऊपर 10 नीचे में 5, ये हो गया 15 जे का डिस्टेंस। ठीक है, और वाई में इसका डिस्टेंस है 30। ठीक है, वाई में इसका डिस्टेंस है 30, और जेड में हमें कट करना है -10, सबके लिए कॉमन है। नंबर ब्लॉक 16, G01 का इंटरपोलेशन कमांड दिया, अभी हमें आना है जे से के पर, तो के का एक्स में डिस्टेंस है 5 और वाई में डिस्टेंस है 30। ठीक है, उसके बाद नंबर ब्लॉक, उसके बाद में आप देख सकते हो नंबर ब्लॉक 17, जिसमें हमें के से आना है एल पर, तो एल का डिस्टेंस है दोस्तों एक्स में, एल का डिस्टेंस है 15, ये एल का डिस्टेंस है 15। ठीक है, उसके बाद में एल का डिस्टेंस है वाई में 20। ठीक है दोस्तों, और जेड में हमें कट करना है -10। ठीक है, अब हमें एल से एम पर आना है, और एम का एक्स में डिस्टेंस है 5 और एम का डिस्टेंस वाई में है, ये हो गया 5 + 15 20। ठीक है दोस्तों, और हमें थिकनेस में कट करना है सिमिलरली -10। ठीक है, उसके बाद में नंबर ब्लॉक 18 नंबर ब्लॉक 19 देखते हैं दोस्तों। अब हमें एम से आना है ए पर। ठीक है, तो एम से ए पर आने के लिए हम एक्स में चलते हैं 5 और वाई में 5, मतलब हम हमारे इनिशियल पोजीशन पे आ गए, और हमें थिकनेस उतना ही कट करना है सिमिलरली दोस्तों। अब यहाँ पर हमारा प्रोग्राम, जो टूल का मोशन पाथ था वो तो कंप्लीट हो गया। अब हमें हमारे टूल को होम पोजीशन पे जाके रख देना है, तो हम उसके लिए कमांड यूज़ करते हैं G75 X0 Y0 Z0, ये सिनेमैटिक के लिए यूज़ करते हैं, या फिर फानुक में आप कर रहे हो तो G28 यूज़ कर सकते हो, X0 Y0 Z0, आपका टूल होम पोजीशन पे चला जाएगा। उसके बाद में आपको यूज़ करना है दोस्तों M05, ये होता है स्पिंडल ऑफ के लिए कमांड यूज होता है। उसके बाद में नंबर ब्लॉक 22 N09, ये होता है कूलेंट ऑफ के लिए कमांड यूज। उसके बाद में आपको नंबर ब्लॉक 23, ये होता है मेन प्रोग्राम, जो हमने मेन प्रोग्राम स्टार्ट किया था उसको एंड करने के लिए दोस्तों ये कमांड यूज होता है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।